ओए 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 ओए, नाथे नाथे। लेडीज एंड जेंटलमैन, डूड्स एंड बेब्स, आज मैं एक छोटी सी वीडियो डालने लगा हूँ। वो ये है कि मैं अपने जो कीबोर्ड की जो थीम है वो चेंज करना चाहता हूँ, और जिसमें मैंने कुछ की कैप्स मंगाए थे। मैंने आई वांट टू पुट देम ऑन माय कीबोर्ड। मेरा कीबोर्ड है रेजर हंट्समैन मिनी। इसके मैं की कैप्स चेंज करूँगा। जो की कैप्स हैं वो ये हैं। Without any further ado, let's delve right into it.
सो फाइनली आई एम एबल टू पुट ऑल दिस टुगेदर। ये जो की कैप्स हैं ये ऑरेंज और टील कलर में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं इस कीबोर्ड पे। मेरे ख्याल से इसकी बैक साइड भी उसी तरह की कलर्ड होनी चाहिए थी, बट एनीवेज स्टिल इट इज़ लुकिंग वेरी गुड। चलें अब इसका एक टाइपिंग टेस्ट भी कर लेते हैं। मेरी फाइनल थॉट अबाउट दिस की कैप्स के ये हैं कि यार बहुत ही प्यारा लगता है। अब वो ज़माना गुजर गया जब हम पुडिंग की कैप्स जो है अपने कीबोर्ड के ऊपर लगाते होते थे। अब इन की कैप्स का ज़माना है, अब कलर्ड की कैप्स का ज़माना है। और सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर ये अवेलेबल हैं, अच्छी अच्छी कंपनीज़ के अवेलेबल हैं, जिसमें मैं आपको एक कंपनी का नाम लेता हूँ, ग्लोरियस के अवेलेबल हैं। उनके इतने प्यारे कलर के पास्टल हैं, ऐश वाइट है, ब्लैक ऐश है, और इतने ज़बरदस्त रेन फॉरेस्ट है, नेबोला है। इतने कमाल कलर के उन्होंने कलर्स में ये की कैप्स दिए हुए हैं, हम उनको बाय कर सकते हैं। इसके अलावा स्विचेस भी हैं। मेरा अपना कीबोर्ड जो है रेजर हंट्समैन मिनी है, ये भी हॉट स्वैपेबल है, तो आप उनके जो मेन स्विचेस हैं वो भी चेंज कर सकते हैं और की कैप भी चेंज कर सकते हैं। मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि 60% कीबोर्ड इज़ नॉट माई थिंग, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि व्हेन यू आर एन एडोबी गाय या आपने दूसरे काम करने होते हैं, यू नीड द फुल कीबोर्ड। मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि मैं फंक्शन की को इस्तेमाल करते हुए बाकी फंक्शन यूज़ करूँ। मैं शॉर्ट की भी शॉर्ट की नहीं चाहता हूँ। अगर किसी चीज़ की शॉर्ट की है मुझे वही दबानी है, ना कि मुझे 2-3 कीज़ मिला के वो दबानी पड़े। तो उस तरीके से ये चीज़ थोड़ी मुश्किल हो जाती है। लेकिन वैसे जिसे कहते हैं ना शशके के लिए, डिस्प्ले के लिए 60% कीबोर्ड इज़ गुड टू गो। ये बहुत अच्छा लगता है सेटअप्स में पड़ा हुआ, और इसको आप सबसे अच्छी बात ये है कि इसको आप बहुत ही मुख्तलिफ़ तरीक़ों के साथ कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, गिव इट ए लाइक और प्लस अल्ट्रा द सब बटन, और आई विल सी यू इन द नेक्स्ट।